अस्सलामुअलैकुम जी, वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज का मेरा टॉपिक है एक ऐसे पौधे के बारे में जिसका नाम है एलिफेंट। एलिफेंट ये पाकिस्तान पंजाब के अंदर बहुत मशहूर है। ये आउटडोर प्लांट है। कुछ लोग इसको इंडोर प्लांट पर इस्तेमाल करते हैं, रखते हैं तो नहीं रखना चाहिए। तो उसके अलावा जो इसका एक और भी वैरायटी होती है, उसका थोड़ा सा पत्ते का साइज़ जो है वो बड़ा होता है। वो वाला वलैती होता है, ये वाला देसी है। और इसकी आपने अगर खूबसूरती देखनी है तो आप यकीन करें, आप इसको उस जगह पर लगाएं जिस जगह पर हल्का सा साया आता हो, बिल के ऊपर से, छान के ऊपर से। अगर किसी दरख्त के नीचे भी लगा होगा, थोड़ा सा साया अगर उसको पड़ता होगा तो इसकी ग्रोथ जो है वो बहुत अच्छी चलेगी। तो ये बड़ा ज़बरदस्त बेस्ट प्लांट है। इसके अलावा फिर पता क्या मसला है, मसला इस बात का है कि बात जो भी करनी चाहिए वो कंप्लीट बात करनी चाहिए आपको। ये एलिफेंट जो पौधा है, आप इसको अगर क्यारी में लगाना चाहते हो तो थोड़ा सा दीवार से हट के लगाया करेंगे तो इसका रिजल्ट ज़्यादा अच्छा आता है। उसके साथ जब ये अगर आप इसको 14 इंच या 12 इंच गमले के साइज़ में अगर जिस जैसे ये लगा हुआ लगाते हैं तो ये बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। तो इसको दरअसल में अगर आपने शुरू से ये बच्चा लगाना होगा तो फिर आपने दो हिस्से जो है वो बालू मिट्टी डालनी है, एक हिस्सा जो है वो गाय का गोबर डालेंगे मिक्स करके। तो आप इसको लगाएंगे तो ये बहुत अच्छा जो है एलिफेंट ये ग्रो करेगा, क्योंकि इसकी जो जड़ है, इसको अगर थोड़ा बहुत डीकम्पोज गोबर खाद अगर ज़्यादा भी डाल जाती है तो कोई मसला नहीं है। इसकी जड़ जो होती है वो नाजुक होती है, ये वो बहुत जल्दी जो है ना इसके अंदर फैल जाती है। तो जो अगर आप इस तरीके अगर देखेंगे तो उसकी हाइट बढ़ रही है, थोड़ा सा बड़ा हो रहा है उसके हिसाब से। तो फिर आपने इसको ये करना है, फिर 12-14 इंच के गमले के साइज़ में ले जाएं। छोटा बच्चा आपने लगाया था, बड़ा हो चुका है। उसके अलावा फिर आप ये चाहते हैं, आप इसको अगर गोडी करना चाहते हैं तो ये बात मेरी आज नोट कर लें। चाहे वो सब्ज़ी का पौधा हो, चाहे वो किसी फूल वाला हो, चाहे वो इंडोर प्लांट हो, आउटडोर प्लांट हो, कोई भी हो, फ्रूट वाला हो। लेकिन हम जैसे सब्ज़ी है, अगर आप इसकी छोटी छोटी ये जड़ें इसकी नाजुक होती हैं, इसको बार बार अगर आप गोडी करते रहेंगे तो इसकी ग्रोथ बढ़ेगी नहीं बल्कि रुकेगी। क्योंकि जड़ जब इसकी नीचे सेट हो जाती है उसके बाद जो आप इसकी खुदाई कर देते हैं, उसको खेड़ देते हैं, वो दोबारा फिर उतना ही टाइम रुकेगा जितने टाइम में वो पहले ग्रो हुआ था। आपने ऐसा नहीं करना, क्योंकि हमारा जो माली लोगों का काम होता है एक्सपीरियंस प्रैक्टिकल इसीलिए कहते हैं, क्योंकि हमारा काम ही यही है कि हमने किसी को सीधे रास्ते पे लेके जाना है ताकि उसको पता चले। हमारी दिन रात जो नर्सरी के ऊपर घूमना फिरना, हर पौधे प्लांट के ऊपर हमारी नज़र टिकी होती है कि ये पौधा क्या क्या चाहता है, इस पौधे को क्या मसला है, क्या प्रॉब्लम है। सब्ज़ी का हो, फ्रूट वाला हो, या कोई इस तरीके का पौधा डेकोरेशन ही हो, जैसे ये एलिफेंट है। अगर आपने इसकी गोडी भी करनी होगी ना तो गोडी की तरफ मैं आपको लेके आया हूँ, ताकि इसके साथ सारी चीज़ें मैंने आपको बता के, ताकि आने वाले टाइम में आपको समझ आए कि ये सेम पौधों की एक टेबल टाइम है गोडी करने का। आपने इस तरीके तो फिर रोज़ हम खुदाई करते रहेंगे तो फिर सब्ज़ी तो वहीं की वहीं खड़ी रहेगी जहाँ पर है। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। इसकी एक रूटीन होती है सब्ज़ी को गोडी करने की, या कोई और चीज़ है। एलिफेंट को आपने 15 से 20 दिन के अंदर गोडी ज़रूर करनी है अगर इसकी अच्छी आप ग्रोथ चाहते हैं। तो ये बहुत अच्छा ज़बरदस्त चलेगा, बहुत बेस्ट प्लांट है। आपने जब भी इसको, उसके अलावा मैं आपको बता दूं, अगर कटिंग लगानी है तो इसकी मार्च सावन के महीने में बड़ी अच्छी कटिंग लगती है, आप लगा सकते हैं, ये ग्रो कर जाएगा। आजकल के दिन के अंदर इसको फूल आते हैं, ये मैं आपको चेक करवा देता हूँ। फूल ये सर्दियों के दौरान ही देता है, ये जैसे आपको नज़र आ रहा है। लेकिन इसका ये खिल चुका है, लेकिन इसके अंदर सीड होते हैं वो बहुत बारीक होते हैं। तो अभी ये इसकी लोकेशन ये होती है, दरअसल में जब ये दो हो जाते हैं ना, जैसे आदमी दुआ मांगता है उसी हिसाब से इनका दुआ मांगने का स्टाइल होता है इसके हाथ का। जैसे ये वाला है, ये ऐसे दुआ मांगनी, ये फूल जब भी खिलता है तो इसी तरीके से खिलता है। ये अंदर इसके जो है ना, ये भी इसकी खूबसूरती है। तो आपको ये सारी चीज़ें समझाते रहते हैं। इंशाल्लाह आपने परेशान नहीं होना। मैं एक माली, मैं ये नहीं कहता वन की लकड़ है, मेरे से ज़्यादा और भी बहुत माली होंगे। लेकिन मैं आपको ये बता दूं, जितना मर्जी सीनियर होगा, अगर मैं उसे आगे नहीं हूं तो उसे कम भी नहीं रहूँगा। तो ये चीज़ें मैं आपको बताता हूं। तो जिन लोगों को इस बात की समझ है वो इस बात को समझते हैं, जिसको पता ही नहीं है उसके साथ बहस करनी भी फजूल है। पौधों की ज़िंदगी को ख़राब कुछ लोग खुद कर लेते हैं। दरअसल में यकीन बड़ी चीज़ होती है। आप यकीन तो आपको करना पड़ेगा।
अगर बार बार इधर की बात सुनी तो उधर कर दी, उधर की सुनी, ऐसे नहीं करना चाहिए तो ऐसे नहीं करना चाहिए, पौधा एक उलझन में पड़ जाता है। जब पौधा एक उलझन में पड़ जाता है तो वो ये महसूस करता है कि मेरा मालिक जो है इसको यकीन नहीं रहा। उसके बाद जो है ना वो अपनी लोकेशन, अपना रुख, अपनी ग्रोथ जो है उसको बार बार उसको ख़राब करता रहेगा। उसको उसकी आपने रूटीन बनने दी नहीं है। इसी तरीके से एलिफेंट को आपने जब भी लगाना है इसकी रूटीन में मुकर्रर करें। 15 से 20 दिन के अंदर इसकी गोडी करनी है। 12 और 14 इंच के साइज़ में लगाना है। ये आउटडोर प्लांट है। इसके अलावा इसके पत्तों की शैनक खूबसूरती आएगी। अगर आप इसको अंदर बंद कमरे की तरफ ले के चले जाएंगे फिर ये इसके स्लाइस भी कमज़ोर रहेंगे, इसकी इतनी शैनक भी नहीं रहेगी। इसके अलावा एक और एलिफेंट की अनपोर्टेड वैरायटी है जो आम तौर पर वो रहता है इंडोर, साए पर रहता है। उसका पत्ता जो रहता है ना पान के पत्ते की तरह होता है। वो भी मैं ज़रूर आपको चेक करवाऊंगा। जो दूसरा बड़े पत्ते वाला है उसके ऊपर भी प्रोग्राम करूंगा। तो इंशाल्लाह ताला आप मेरे साथ हैं तो मैं आपके साथ हूँ। ठीक है जी, आज का मेरा इतने टॉपिक था। तो मिलता हूँ किसी नए प्रोग्राम के साथ। तब तक अल्लाह निगहबान।